So there is a low fuel in my bike. मैं अपने यहाँ पे पेट्रोल डालना भूल गया. So यहाँ पे नियर घनसोली थोड़ा भर लेता हूँ, बाकी आई विल refill it at पनवेल or something. Now I'm waiting at McD near Ghansoli, opposite to जो बैरल पेट्रोल पंप को लग के वहाँ पे एक्चुअली राइड शुरू हो गई एंड मैं भूल गया पेट्रोल फिल करने के लिए बिकॉज आई वॉज मैं काम में बिजी हो गया एंड आई फॉरगॉट टू फिल और रिफिल पेट्रोल. सो यहाँ पे आने के बाद जो इंडिकेटर ब्लिंक करने लगा, सो आई थॉट कि अभी कहाँ पे भरूँ. जाते जाते पनवेल तो मैं भरने वाला था बाय द वे, बट जाते जाते अगर बंद हो गई गाड़ी तो आई थॉट घनसोली में भर लेते. सो अभी कुछ खाया नहीं था, सुबह से कुछ नहीं खाया था. आई वॉज इन हरी. सुबह ने काम कंप्लीट किया एंड नाउ आई थॉट कि चलो निकल रहे, मतलब 1-1:30 बजे आई थॉट कि चलो अभी निकल रहे. तो एक काम था, इम्पोर्टेंट काम था जो वो मुझे लगा ही था वो नहीं होने वाला, बट आई वॉज होपिंग कि हो जाए बट नहीं हुआ वो. सो नाउ मैं निकल चुका है अभी ये मैकडी में. आई एम हैविंग माई मील. द राइड हैज़ बीन स्टार्टेड गाइज. I hope you'll enjoy this video. So right now I am having this meal with this masala veggies and these are the chicken nuggets. तो मैंने फर्स्ट टाइम लिया, मुझे पता नहीं था. सो अभी खाऊंगा और फटाफट निकलूँगा. So I have stopped here now and just to have this look and the view. I know it's dark and दिन में शायद से और अच्छा लगता है, बट नाइट में भी मस्त लग रहा है. सुपर. फाइन. सो टाइम टू मूव अवे, टाइम टू मूव फॉरवर्ड. ज़्यादा टाइम में नहीं रुक सकता बिकॉज इट्स डार्क टू. एंड यस, बहुत मज़ा आ गया बाइक चलाने में. मतलब मैंने ये सब राइड्स पहले भी किए हैं, बट नॉट विद बुलेट. एक और अदब है भाई, आपको क्या कह रहे हैं. अच्छा, दुचाकी वाहनांकरता खंडाळा महामार्ग. अच्छा, इथून बाईक जाऊ शकतो. तरीच बोललो इथे एकही गाडी दिसत नाही. आणि सो आई हैव स्टॉप्ड हियर फॉर दी पार्किंग चार्जेस. और कसम यहाँ पे जो ठंडी है बॉस. और अभी कुछ 9 किलोमीटर बाकी है एंड पता नहीं क्यों ये कमर तक बारिश गिर गई. जितना मैं सूख चुका था वहाँ वापस भीग गया. और आप देख सकते हो यहाँ पे, मतलब सामने कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है. और ये फॉग है या फिर क्लाउड्स है. आई गेस ये क्लाउड्स है. And here I am entering to Lavasa. More 9.1 kilometers to go. 2-3 बार तो मैं भीग चुका हुआ एंड आई होप आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा. एक सेकेंड. यस, आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा या फिर नहीं, बिकॉज these are clouds and this is not fog.
because oh my god, look at the view. Shit. If you can watch a beautiful city यार, नाइट में भी क्या मस्त लग रही है यार। सोलो राइड करने में थोड़ा बोरिंग लग रहा था स्टार्टिंग में या फिर अभी भी बीच में, बिकॉज अकेला हूँ, किसी से बात नहीं कर सकता, ना गाने सुन सकता, आई डोंट हैव सीन एंड ऑल, सो देयर वाज नथिंग विद मी जिससे मैं अपने आप को एंटरटेन रख सकूँ। बस रास्ता मैप करते करते मैं यहाँ तक आ चुका हूँ। अभी मैं भीगता नहीं था, मतलब अभी मुझे ठंडी नहीं लगती थी, मैं पूरा सूख चुका था, पूरा मतलब 60% सूख चुका था, 60% सूख चुका था, लाइक 60 to 70%। बट अभी लाइक जस्ट 17 किलोमीटर्स बिफोर तो लवासा बारिश आई। और यहाँ पे जो घाट है, वाह, मुझे घाट बहुत पसंद है। और घाट में गाड़ी चलाना एक नंबर। ये ऑन कर देता हूँ, यस। सो अभी पहले मैं चढ़ा और अभी मैं उतर रहा हूँ। माउंटेन चढ़ा और अभी उतर रहा हूँ। और ग्लव्स में पूरा पानी जा चुका है। शूज़ भी मेरे जो भीग चुके थे वो भी सूख चुके थे यार, सिर्फ थोड़े थोड़े गिरे थे, बट अभी वो वापस फिर से वैसे ही भीग चुके हैं ना। कल तक सुबह तक अगर वो सूख जाते तो ठीक, नहीं तो मुझे वैसे ही गीले शूज़ पहनने पड़ेंगे। एंड सो फार बाइक हैज़ डन एन एक्सीलेंट जॉब। मतलब ज़्यादा कुछ दूर नहीं आता, बट फिर भी स्टिल 6.4 किलोमीटर्स मोर टू गो। अभी मैं आपको डायरेक्टली रूम में मिलता हूँ, ओके। The next day later. गुड मॉर्निंग गाइस। एक सेकंड, मेरी आँख भी नहीं खुल रही है। व्हाट्स द टाइम? एक सेकंड। So the time right now is 9:23. I'm really trying very hard to open my eyes. I hope मैं इस तरह से बात कर रहा तो आपको समझ में आएगा। फिर भी let's meet you after the shop. Bye. अरे कुछ नहीं, लबास आया हूँ। Oh, I'm sorry. Guys, yes, I had my, just a second, yes, I had, ये जो परछाई है वो इसकी अभी जस्ट बंद किया ना बात करने के लिए आपसे। ओके, सो लबासा में आई रीच अराउंड 11:30 समथिंग। एंड यहाँ पे पहुँचने के बाद मुझे पता चला कि 11 बजे यहाँ पे सब बंद हो जाता है। So I was like, the hotelier, I told him that I am hungry, मैंने कुछ नहीं खाया, so I need my dinner. So उसने कहा कि सर बंद हो चुके, लेकिन I will arrange something for you. So नीचे एक होटल था जो कि बंद होने ही वाला था। So उसने फ़ोन लगाया और पूछा कि कुछ है क्या भाई को खाने के लिए। तो he arranged me the one plate that veg thali and all. So that was really nice. एंड या ये जो होटल है और ये जो रूम है जिसका नाम है पिकनिक हाउस, और ये मैंने बुक किया था पहले जब मैं मैगडी में गया था, तभी मैंने इसका बुकिंग किया था। और ये गो आईबीबो से मैंने बुक किया था। एंड दिस रूम कॉस्टेड भी अराउंड 1000 रुपीज़, विच इज़ नॉट बैड। आई विल शो द रूम। यस, दिस इज़ वेरी स्मॉल रूम, only a single bed over here. Yes, I'm sitting in. Yes, this as I have brought from home. And yes, ये मैंने अपने घर से लाया एक्सटेंशन बोर्ड, और जिसको मैं अपने, और ये तो मैंने अभी लगवाया ये गोप्रो के लिए बैटरी, और आईफोन तो मैं अपना कल रात से चार्ज कर रहा था। एंड लैपटॉप भी मैंने लगाया था, लैपटॉप में काम कर रहा था कल रात को।
और ये कवर्ड है जो मतलब बंद होता है, बट आई हैव केप्ट एवरीथिंग सूखने के लिए रखा है वो एसी के नीचे, और फैन भी लगाया था बीच बीच में। सो दिस इज़ माई इनर बैग, लैपटॉप, ये सब सूखने के लिए यहाँ पर रखा है। एंड यस, दिस इज समथिंग the view of the room. Well, that's the bathroom. Yeah. So now the plan is I'll roam around Lavasa for few hours, and उसके बाद जो है मैं निकलूँगा एक दूसरे राइड पे लवासा से, और आगे जाने वाला हूँ, या फिर लवासा से एक दूसरे जगह जाने वाला, तो उसका भी ब्लॉग मैं बनाने वाला हूँ। सो यस, लेट्स एक्सप्लोर लवासा। ओके गाइस, तो आपको व्यू देखना है ना, मतलब कल से मैं राइड बता रहा हूँ, और व्यू देखना है ना आपको। वॉच दिस, यस लेक और थोड़ा आगे है, मैं थोड़ा पीछे हूँ बिकॉज टू हैव वहाँ पे ब्रेकफास्ट करने के लिए, बिकॉज यहाँ पर जो भी रेस्टोरेंट्स है वो सिर्फ डिनर के लिए या फिर लंच के लिए है, बिकॉज यहाँ पे जो भी होटल्स जो भी है तो वो ब्रेकफास्ट तो कॉम्प्लीमेंट्री देती है। मुझे भी मिला था, लेकिन वो मतलब इतना कुछ मुझे पसंद नहीं आया। I'll explore more and more. Yes, बाल सेटिंग थोड़ी बिगड़ गई है, और हेलमेट पहन के। ओके कम ऑन, लेट्स गो, मूव फॉरवर्ड। तो अभी यहाँ पे धूप निकली है एंड अभी स्वेटिंग चालू हो गई, बट इट्स ओके, इट्स फाइन। मुझे पता है बारिश होगी। एन्जॉय द व्यू गाइज, एंड यस enjoy the time lapse, it's awesome. Time lapse will start in 3, 2, 1 and oh, how was the time lapse guys? Yes, I know it was beautiful, and yes, you must visit Lavasa once. It's an awesome place. You can watch over here, all over here. Now I am at CCD at Lavasa, over here in the lake, beside the lake side. There is a CCD. So I must take a coffee with them, and then I move forward. So yes, I am having my vanilla cappuccino and this chicken tandoori bun. Now I am leaving from Lavasa, and I guess I'll make 2 parts of this ride. Now I am going for another destination, so ये part मैं यहाँ पर ही end कर रहा हूँ. You can like the video if you really like my Lavasa ride, and watch the next part. So wait for the next part. The next part will be more interesting, and please do like this video if you really like the video, and subscribe my channel if you haven't.